एक दिन हल्क जंगल में घूम रहा था। तभी उसे एक छोटा खरगोश रोता हुआ मिला। हल्क ने प्यार से पूछा, क्या हुआ छोटे दोस्त? खरगोश बोला, मेरी गाजर नदी में गिर गई। हल्क मुस्कुराया और धीरे से नदी के पास गया। उसने अपना बड़ा हाथ पानी में डाला और एक नहीं ढेर सारी गाजर निकाल ली। खरगोश खुश होकर बोला, वाह हल्क, तुम तो सुपर हीरो हो। हल्क हंसते हुए बोला, सच्चा हीरो वही होता है जो दूसरों की मदद करे। खरगोश और हल्क अच्छे दोस्त बन गए।